कंक्रीट टू स्टॉप। पावर कम स्टीयरिंग लेफ्ट राइट। खोद रहे रुक जा यहीं रोक दे। अभी स्लो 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 स्लो। यहाँ नहीं जाएगी। नो ब्रेकिंग, नो ब्रेक। ब्रेक दबाया इसने अभी। नो ब्रेक, नो ब्रेक, नो ब्रेक। गेम दूसरा खेलना पड़ेगा, हाई में खेलेंगे। इधर से जाओ। जितनी पावर देंगे ना उतनी ही खो देगी। ये देखिए, ये देख फुल पावर बैठ गया। थ्रॉटल गलत है, थ्रॉटल बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत है थ्रॉटल। ईज आउट क्यों नहीं कर रहा है थ्रॉटल को? गलत गियर और थ्रॉटल ईज आउट नहीं कर रहा, दोनों प्रॉब्लम है। या तो ऐसे ही जा उड़ता हुआ नहीं। ये है पर अब इसको यहाँ लगवा इसको बुला। सतीश जी एक बात बताओ, कौन से गियर में गाड़ी? थर्ड लो में स्टार्ट करना है सर। थर्ड लो में स्टार्ट कर रहे हो ना, तो ऊपर जाके थोड़ा सा ईज आउट करोगे तो अगर सेकंड लो में आपको लगे आ गई है, या फिर सेकंड लो में पीछे मत जाना। और हाँ, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट। रुक जा बैठेंगी। रुक जा, कट जेसी पे जाएगी रिवर्स। नहीं, अभी ट्रक डालना नहीं।
रिवर्स कर फिर बाहर निकल, ये ट्रैक डाल और बाहर निकल। क्लच में स्लिप करना, चल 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 ठीक है, उतर जाएगी, सीधी उतार लो, सीधा कर ले स्टीयरिंग, नया ट्रैक है बट उतर जाएगी। स्लो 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 स्लो, राइट कर राइट कर राइट कर राइट, बस ठीक है, चल पीछे। Now the driver is changing. Anshuman is taking control of Bilota. Fala da oi da sua. É? E agora daí? Tu que tu agora. Olha, vamos, né?
ए ट्रैक गाड़ी आगे नीचे बैठ रही है, नीचे बैठ रही है, रहने दे, रिवर्स कर। ए ट्रैक ऑन किया, अब घुमा, राइट लेफ्ट, धीरे धीरे चल रही है। सर ये बॉटल कटी हुई है, फेंकना। एक काम कर, थोड़ी रिवर्स लेके पावर ले। एक मिनट में जो लाइन चाह रहा हूँ वो आ जाएगी। बैठ जाएगी 1 सेकंड में, अब रहने दे। नहीं बैठेगी, दूसरा वर्षन आएगी। चल रही है ना आगे, स्पीड ज़्यादा है, आगे चल रही है ना, थोड़ा बट छोड़ के जा रहा है। नीचे जाती जा रही है, ऐसे जा रही है। कोई नहीं आएगी, ऊपर आएगी। जिसको कमी आप आएगी सर, आएगी। 1 मिनट। बैठ गई इंजन में, प्लेट पे बैठ रही है, रहने दे। डिफिकल्ट टू रिकवर। प्लेट पे बैठ रही है नीचे इंजन की। रोक के मैक्स ट्रैक्शन डाल लो, इंजन रगड़ा खा रहा है नीचे। कोई बात नहीं, आएगी। हाई में तो नहीं गलती से। ये ट्रैक ऑन कर। आ गया बाहर। ये पूरी नहीं आई है, इंजन की प्लेट पे बैठी है अभी भी, इंजन की प्लेट पे बैठी है, ये पूरी रगड़ के गई है पूरी। कोई बात नहीं। बस ठीक है। ओए जेल में आना पड़ेगा, जेल की रोटी खानी पड़ेगी, जेल का पानी पीना पड़ेगा। आगे बढ़ जा। हमें तो काट के लोगों लगा के
ज़्यादा ऊपर जा रहा है ये। Extreme left, extreme right. दिक्कत पता है क्या आ रही है, कल पीछे का डिफ है ना, वो इतनी रेजिस्टेंस दे रहा है नीचे बैठा हुआ, तो ये गाड़ी खींच नहीं पा रही अपने आप। तो उसका डिफ नीचे नहीं बैठा होता तो ये टूटी रहती, छिट रही है। चलता रहे। भाई by the end of this session, how many calories will we have to burn? इस साइड कॉल का डेल्टा ज़्यादा लेफ्ट कम राइट, ज़्यादा राइट अब पता क्या राइट, अब राइट से सेंटर का गेम खेल, राइट सेंटर आगे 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 स्पीड पकड़ रही है। हाँ थोड़ा थ्रोटल कम करना, हाँ चलता है चलता है चलता रहे चलता रहे चलता रहे चलता रहे। सर